बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है, क्या लगा लिया ऐसा? परफ्यूम की होगी। अरे वाह, साड़ी भी बहुत अच्छी लग रही है तुम पे तो यार। बैगन। अच्छा, कितनी भी तारीफ कर लो, पीने नहीं दूंगी, परसों ही पी थी। साड़ी तो अच्छी लग रही है, शकल तो चिंपैंजी जैसी है। हे प्रभु हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद।